हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज जो हम बात करने वाले हैं टसपेल प्लस सिरप के बारे में। दोस्तों टसपेल प्लस सिरप के इस्तेमाल करने से कौन कौन से फ़ायदे होते हैं, इस सिरप के अंदर कौन कौन से इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए गए हैं, इसके इस्तेमाल करने से कौन कौन से साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं और कितनी मात्रा में टसपेल प्लस सिरप को इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है। दोस्तों टसपेल प्लस सिरप की बात करें तो इसको इंडिको फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा इसको मैन्युफैक्चर किया जाता है। दोस्तों इंग्रेडिएंट की बात करें तो इसके अंदर टर्ब्यूटालाइन सल्फेट 1.25 mg, ब्रोमोहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड 4 mg और अमोनियम क्लोराइड 50 mg और मैंथोन जो इसके अंदर इस्तेमाल किया गया है 0.75 mg। दोस्तों इन सभी इंग्रेडिएंट को इसके अंदर इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग प्रत्येक 5 ml के अंदर इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों प्राइस की बात करें तो 121 रुपये में ये 100 ml की पैकेजिंग में ये सिरप आता है। दोस्तों इसका जो प्राइस है समय के हिसाब से इंक्रीज़ होता रहता है, इस समय जो इसका प्राइस है वो इधर मैंने आपको बता दिया है। दोस्तों बात करते हैं इस सिरप को कौन कौन सी कंडीशन में इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों ये जो है एक एक्सपेक्टोरेंट के रूप में काम करता है। दोस्तों यदि आपको खांसी की समस्या है, आप बहुत ज़्यादा लंबे समय से खांसी की समस्या से परेशान हैं, आपको खांसी के साथ साथ क्या है बलगम आ रहा है, तो उस कंडीशन में दोस्तों ये बहुत अच्छा काम करता है। और उसके साथ साथ दोस्तों जिनको सांस फूलने की समस्या रहती है, यदि आपको खांसी के साथ साथ आपको सांस की समस्या है, आपकी सांस फूल रही है, दमा की समस्या है, तो उस कंडीशन में भी दोस्तों ये बहुत अच्छा काम करता है। दोस्तों आपको बलगम वाली किसी भी तरह की बलगम वाली आपको खांसी हो, कितनी ही पुरानी बलगम वाली खांसी क्यों ना हो, तो इसके इस्तेमाल करने से जो आपकी बलगम वाली खांसी है बिल्कुल ठीक हो जाएगी। क्योंकि दोस्तों ये बहुत ही बेस्ट सिरप है बलगम वाली खांसी के लिए। दोस्तों बात करते हैं इसकी डोज के बारे में, कितनी मात्रा में इस सिरप को इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है। दोस्तों यदि आप एक एडल्ट व्यक्ति हैं तो 5-5 ml दिन में 3 से 4 बार आप इसको इस्तेमाल करें। दोस्तों इस्तेमाल करने के बाद आप ध्यान रहे आप सिरप को पी लेते हैं, उसके बाद आप किसी भी तरल पदार्थ का इस्तेमाल ना करें, जैसे पानी वगैरह कुछ ना लें। कम से कम 15-20 मिनट के बाद ही आप कोई भी चीज़ लें इसको पीने के बाद, जब भी आपको इसका बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलेगा। और दोस्तों इसको इस्तेमाल करते समय आप इसकी बोतल को अच्छे से हिला लें, जब भी आपको इसका बेस्ट रिजल्ट भी देखने को मिलेगा। दोस्तों इस सिरप के इस्तेमाल करने से कुछ कॉमन से साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। आपको मतलियाँ हो सकती हैं, उल्टियाँ हो सकती हैं, जो सभी के कॉमन साइड इफ़ेक्ट रहते हैं वो ही इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं। और दोस्तों आप इसको किसी भी केमिस्ट या मेडिकल शॉप से ख़रीद सकते हैं, टसपेल प्लस के नाम से मिल जाएगा। नहीं भी मिलता है तो आप इसको ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं, ऑनलाइन भी मिल जाएगा। ये बहुत जानी मानी सिरप है दोस्तों, इंडिको फार्मास्यूटिकल कंपनी के द्वारा बनाई गई। आई होप दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरी आने वाली अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद दोस्तों।